जैसा है वैसा। इस बार go। आगे करो, आगे आगे करो, रिवर्स करो, रिवर्स। नहीं अभी कुछ भी नहीं हो रहा है, वो उसको फंस गया अभी, निकालते हाथ से। वे डोरी में फंस गई है, देखते निकलती है या नहीं। पूरी तरह से पूरी ताकत के साथ नहीं निकल रही। आगे थोड़ा धीरे से चल रही है और पीछे रिवर्स फंस गई। फंस गई, उसको बाहर निकलने को नहीं आ रही है। आगे कर, थोड़ा आगे कर, आगे आगे आगे, गाड़ी आगे कर, रिवर्स फिर आगे, हमारे बाजू में। अरे आगे आगे जाने दो, आगे जाने दो सीधा, और निकल गई। तो आप देख सकते हो ये पूरा फर्श कैसा है, पूरा इसके ऊपर लाइन है बड़ा बड़ा। फिर देखते हैं क्या इसके ऊपर चलती है क्या नहीं। अभी भाग रही है, तो थोड़ी देर चला के देखते क्या होता है। इस बेबी ने देख रही है, तो बहुत जोर से भाग रही है इसके ऊपर। ये बहुत जोर भाग रहा है। अगर दगड़ा दड़ को